हेलो व्हाट्सअप गाइस, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं राहुल केडे यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की वीडियो में बात करने वाला मैं रपोसो एप्लीकेशन के बारे में। तो गाइस यहाँ पर रपोसो एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस जैसे एप्लीकेशन को आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर मान लीजिए आपको वीडियो बनानी। गाइस जब गाइस यहाँ पर वीडियो बनाते हैं, जब यहाँ पर कैमरे वाले आइकन पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद यहाँ पर जब गाइस आप यहाँ पर साउंड पे क्लिक करते हैं तो गाइस यहाँ पर साउंड ऐड ही नहीं हो रही। गाइस यहाँ पर देखते हैं ऐड साउंड का ऑप्शन है, पर गाइस यहाँ पर देखते हैं समथिंग वेंट रॉन्ग प्लीज चेक योर इंटरनेट कनेक्शन। गाइस ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर, गाइस साउंड ही नहीं ऐड हो रही है। तो गाइस यहाँ पर कल आपको प्रॉब्लम नहीं है, गाइस सबको प्रॉब्लम यही आ रही है, सब किसी की भी साउंड गाइस ऐड नहीं हो रही इस एप्लीकेशन में। तो गाइस कोई भी वीडियो नहीं बना पा रहा अभी इसके एप्लीकेशन में। तो गाइस इस एप्लीकेशन में साउंड ऐड नहीं हो रही, इसका मेन रीजन गाइस ये है, जैसे टिकटॉक बैन हुआ है तो गाइस सभी लोग इन्हीं एप्लीकेशन को यूज़ करें, जैसे रपोसो हो गया, चिंगारी हो गया, टिकटिक हो गया, मित्रोन हो गया। गाइस सभी लोग इन्हीं एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं। तो गाइस यहाँ पर मैंने न्यूज़ पढ़ी थी जिसमें कहा गया था कि जब टिकटॉक बैन हुआ उससे अगले दिन गाइस यहाँ पर रपोसो एप्लीकेशन को 1 करोड़ लोगों ने डाउनलोड किया है। हाँ गाइस 1 करोड़ लोगों ने डाउनलोड किया। गाइस इस एप्लीकेशन में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है जिस कारण गाइस के अंदर प्रॉब्लम आ रही है। तो गाइस अगर आपके में गाइस यहाँ पर साउंड ऐड करने की प्रॉब्लम आ रही है तो गाइस आप चिंता बिल्कुल भी मत करिए गाइस, क्योंकि यहाँ पर ये प्रॉब्लम गाइस 1-2 दिन में सॉल्व हो जाएगी। हाँ गाइस 1-2 दिन में सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि इस एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा लोग डाउनलोड कर रहे हैं जिस कारण इस एप्लीकेशन में गाइस अपडेट आने वाला है। इसके अंदर यहाँ पर जो बग है गाइस सब कुछ रिमूव हो जाएंगे। तो गाइस आप चिंता बिल्कुल ही मत करिएगा। अगर गाइस आपको ये प्रॉब्लम में गाइस अगर आपको वीडियो बनानी गाइस आप यहाँ पर एक ट्राई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर 2 या 3 बजे ट्राई करेंगे तो आप यहाँ पर वीडियो बना सकते हैं, और यहाँ पर 2-3 बजे जब ट्राई करेंगे तो आपकी यहाँ पर साउंड भी ऐड हो जाएगी और आप यहाँ पर वीडियो बना सकते हैं। अगर आप यहाँ पर 2-3 बजे वीडियो नहीं बना सकते तो आप यहाँ पर 6-7 बजे बना सकते हैं, सुबह 6-7 बजे बना सकते हैं। गाइस अगर आप 6-7 बजे बनाएंगे तो गाइस आपके यहाँ में साउंड ऐड हो जाएगी, क्योंकि गाइस उस टाइम पे सबसे कम लोग इस एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे होंगे। तो गाइस मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जो ट्रिक है गाइस आप यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो गाइस आप चिंता बिल्कुल मत करिएगा, इस एप्लीकेशन में सभी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी और एप्लीकेशन में गाइस आप अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अगर गाइस आपको और प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर जरूर बता दीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको